हेलो एवरीवन, देखो हमारा टॉय कहाँ आ गया। ये देखो नदी में आ गया। कितना बड़ा नदी है। इधर आ गया हमारा टॉय। हेलो एवरीवन, देखो हमारा टॉय कहाँ आ गया। ये नदी में आ गया। देखो कितना बड़ा नदी है। हमारा टॉय इधर आ गया। जैसे राम सागर में सेतु बंधन किया था, अब हमारा टॉय सेतु बंधन करने वाला है। चलो देखते हैं कैसे सेतु बंधन करते हैं। देखो हमारा टॉय आ गया सेतु बंधन के लिए। चलो चलते हैं। नो, ये देखो सेतु बंधन के लिए जेसीबी और डंपर आ गया। चलो जेसीबी डंपर में लोड कर दो मिट्टी, तो वो चला जाएगा मिट्टी लेकर। ओ नो, ये तो फुल लोड हो गया। चलो डंपर चलो, उधर डालना है। चलो और थोड़ा स्लो, और थोड़ा स्लो। हो गया, इधर डाल दो, इधर डाल दो, डाल दो। ओ नो, ये तो डाल दिया। वो देखो और थोड़ा है, ज़्यादा नहीं है। वो हो जाएगा सेतु बंधन। फिर सेतु के ऊपर हमारा टॉय चलेगा। ओ नो, देखो सेतु बंधन तो हो गया। दोनों तरफ पानी है। ओ नो, अभी हमारा टॉय ऊपर सेतु के ऊपर जा सकते हैं। चलो देखते हैं कैसे जा सकते हैं। तो सेतु के ऊपर में पहले डंपा जाएगा। ओ नो, ये तो सेतु मजबूत हो गया। वाह। ओ देखो कैसे जा रहा है। देखो डंपर हमारा कैसे जा रहा है सेतु के ऊपर में। सेतु तो मजबूत हो गया। अभी जाएगा जेसीबी। जेसीबी के बाद में जाएगा हमारा कार, बाइक। बहुत टॉय है हमारे पास। चलो जेसीबी तुम चलो चलो। अभी कार जाएगा। कार किधर है। ओ नो, इधर तो दो कार आ गया। दो कार एक साथ जाएगा। देखो कैसे जाएगा। सेतु के ऊपर में जा रहा है। देखो कैसे जा रहा है हमारा कार। देखो बाइक के साथ एक छोटा वाला कार है। दोनों सेतु के ऊपर से जाएगा। देखो देखो सेतु के ऊपर में कैसे जा रहा है। देखो अभी सेतु के ऊपर में ट्रेन जाएगा, बड़ा वाला ट्रेन। देखो सेतु के ऊपर में कैसे जा रहा है ट्रेन। ट्रेन का रोड अलग है। देखो कैसे जा रहा है। हेलो एवरीवन, देखो हमारा टॉय सेतु बंधन कर लिया। देखो कितना बड़ा टॉय है हमारा। हमारा टॉय तो बहुत मजबूत है। सेतु बंधन कर लिया। ओ नो माय गॉड, हिप हिप हुर्रे, हमारा टॉय मजबूत है।